नहीं, आई कैन से दैट मतलब मेडिसिन के पीछे पैसा डालना ये प्रॉब्लम के लिए आई फील ऑफ नो यूज। हम्म। आप 10-15 दिन 20 दिन या एक महीना आप टैबलेट भी खा सकते हो। हम्म। पर डॉक्टर स्पेक्ट्रा का ये जो न्यूरोमोड्यूलेशन थेरेपी है, हम्म। दिस इज द बेस्ट सोल्यूशन। अगर किसी को नया नया ये प्रॉब्लम आता है तो आई कैन एबल टू टेल देम दैट कि हाँ 2-3 महीने में उनका रिकवरी हो जाएगा सारा का सारा।